मेन शाउंटर वैली, पहाड़ों में एक सेटलमेंट, फ्लावरी स्लोप्स, पैनोरामिक व्यू ऑफ शाउंटर वैली। नीचे गहराई में शाउंटर नाला, पहाड़ों से उतरती हुई एक स्ट्रीम, फ्लावरी स्लोप्स बहुत खूबसूरत मंजर पेश कर रही हैं। बर्फानी चोटियाँ, नीचे से जाता हुआ ट्रैक, ये ट्रैक शाउंटर पास को जाता है। इस दफ़ा फूल जो थोड़े से लेट खिले हैं क्योंकि बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हुई है। उम्मीद है कि 15-20 दिनों के बाद ये स्लोप्स जो हैं पूरी फूलों से ढक जाएगी। घने जंगलात, बर्फानी चोटियाँ, ये जो है शाउंटर वैली की खासियत है। पैनोरामिक व्यू में आप देख सकते हैं वादी की वैल्यू, हरावल, शान।